सभी को स्वागत करना चाहती हूँ नेहा देकर उनकी न्यूज़ वीडियो पे। तो दोस्तों मैं रूपा आई थी कल, तो मैं कल वीडियो नहीं बनाया। आते समय में मैं बहुत हड़बड़ी में आ गई थी। आज मैं वीडियो बनाने जा रही हूँ। मेरी आज बड़े भैया का बेटा का क्लिनिक ओपनिंग हो रही है, तो उसी की खुशी में मैं बनाने जा रही हूँ। तो मेरा आज का ब्लॉग है ओपनिंग की। तो आप लोग प्लीज़ मेरी वीडियो पे बने रहिएगा और आप लोग भी इंजॉय कीजिएगा, वीडियो में बने रहिएगा। चलिए मैं मिलाती हूँ आप लोगों को, आइए। आजंग हाया मो दियारंग सो गाइस मैं सब दिखा रही हूँ, थोड़ा थोड़ा दिखा रही हूँ क्योंकि बहुत सारा गैस है तो मुझे अनईजी हो रही है। क्यों हम सबका फेस ले रहा थोड़ा थोड़ा। वो बोल दे रहे बोल दे और ये है मेरी कजिन सलमान खान, और ये है मेरी बेटी और मेरी भाई की दोस्त जो मेरी बेटी की कल से ड्यूटी कर रही है। दूरचून का ब्लॉग बंद है ना। 나게 하이 아무도 너라 부지 시리스 거 봐야 반하고 이. 어이 दिया गुब्रांद ना लोंगमनी थे कि ओपनिंग के गुब्रांद ना लोंगमनी माँ भी ओ निकाला निमी चुका ना फ्लोप रात छे। ये मेरी कजिन सलमान खान और ये है मेरी बेटी और मेरी भाई की दोस्त जो मेरी बेटी की कल से ड्यूटी कर रहे हैं। रुक रहा था क्या आप बनने में ठीक करेगा हल्के। जिसका ब्लॉग है वो तो
डायरेक्ट हॉस्पिटल खोलेगा अभी हम। क्या हॉस्पिटल अभी नहीं वीडियो नहीं दर्शन का ब्लॉग को रुको, उसने गाली देगा आपको। ए जी ड्रामा है, आवाज तो आएगा ही नहीं। Payuman apa? Kamu nyemplung ama. Kau ingin dulu kamu? दोस्तों बारिश आने के कारण से ये लगाना पड़ा हमें, क्योंकि बहुत तेज़ बारिश आ गई थी। मेरी मासी की हस्बैंड, ये भाभी है बीच वाली, आप लोगों को तो पता ही होंगे, मैं जिनको मोटी बोलती हूँ यही भाभी है। अभी थोड़ी स्लिम हो गई है, तो ये आप लोग ने देखे होंगे ना, ये खाता वाता पहना है। तो मेरी भांजा की जो ओपनिंग में ब्लेसिंग दिया था, तो सभी को पहनाती है। और ये मेरी बड़ी वाली भाभी की भाभी है, मेरी कज़न सिस्टर, और ये मेरी कज़न भाभी है। और यहाँ पे भी मेरी भाभी की सिस्टर है, मेरी भाभी। हेलो बोलो सब लोग, दोनों सिस्टर्स है। और ये मेरी मासी है सबसे बड़ी वाली, और ये मेरी मामा की वाइफ मामी, और ये मेरी सबसे बड़ी वाली मामी मौसी है, मेरी सुंदर वाली मौसी है, ये ब्यूटीफुल वाली, बहुत स्मार्ट है। आप लोग इनकी देख सकते हो, इनको ना आप लोग फेसबुक पेज में भी फॉलो कर सकते हो। ऐसा ना तो यहाँ पे टी पी रही है, क्या है, ब्लैक टी नहीं है, बटर टी। और ये मेरा बेटा है जो पूरे सनबर्न हो गए है। थैंक यू। ये है भाई का दोस्त। थैंक यू। मजा लग रहा है इसलिए खींच रहा था हम। ले छूंगो वो आदमी ने है, खींच रहे, नजारा बहुत सुंदर है। कितना किया आपका 5K? ये लास्ट गेस्ट आया है, अभी दिन भर ही आते रहेंगे। हमारे यहाँ पे ऐसे ही होते कि सब लोग आते हैं ऐसा ब्लेसिंग देने के लिए। हेलो, ये मेरी बड़ी वाली भाभी है, जो भाई जो डेंटिस्ट खुला है ना, उनकी माँ है, मेरी सबसे बड़ी वाली भाभी। मेरी भाभी बहुत शर्म करती है। वाह, नज़र इतनी ब्यूटीफुल लग रही है। दोनों इसका मतलब दुकान खोलने के लिए रुका हुआ है ना? हाँ, ये दुकान के लिए रुका है। आज संडे बंद है ना इनको, फिर जाके साइड से डब्बा करके बैठा है। बस दिन अच्छा है जो मेरा रीजिंग कितना क्यूट निकलता है बुला रहे जल्दी ना। रीजिंग हाय बोल दो। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? बहुत मिस किया बोल दो। मिस नहीं किया ना? बारिश आ रहा है, तुम लोग बारिश लेके आए हैं क्या? हैं?
Nama saya Pak. मैं सॉक्स ही भेज गया मैं सॉक्स निमिषुरम sudah masal tahu. 님이 줄안 봐. 단고비 기적이야. सोचेंगे आनो मना क्या है अपनी हाथों से हम नोंदे अन्ना दमना आपको जो क्या है समोसा मिठाई ये देखिए मेरा टी अन्ना होना नोंदे